भस्त्रिका प्राणायाम। सबसे पहले लंबा गहरा श्वास लेंगे, दोनों हाथों को ऊपर उठाएंगे और तेज गति के साथ श्वास को बाहर फेंकेंगे, जिस प्रकार हम अपनी श्वास से मोमबत्ती या दिया बंद कर दें। इस तेज गति से बाहर फेंकेंगे। शुरुआती अभ्यास में इसे 5 से 7 बार करेंगे। जैसे जैसे आपकी शारीरिक क्षमता बढ़ती है तो उसे एक बार में 20 बार तक कर सकते हैं। शुरू करेंगे। श्वास से संबंधित सभी समस्याओं में बहुत लाभकारी है, चाहे वो अस्थमा हो, ब्रोंकाइटिस हो या कार्डिक अस्थमा हो। कार्डिक अस्थमा में इसे धीरे से करेंगे, ज़्यादा जोर से या ज़्यादा तेज़ी से नहीं करेंगे। धन्यवाद।